गाइस सबसे पहले तो तुम लोग एक कीबोर्ड देखो और ये कीबोर्ड की प्राइस आप सभी कमेंट करके बताइए कि कितने का ये कीबोर्ड आपको लग रहा है। तो गाइस फाइनली ये कीबोर्ड को मैंने परचेज़ किया है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से, जो कि 2000 के अंदर में ही परचेस हो गया है। और इसकी आप लुकिंग देख सकते हो गाइस, कितनी ज़्यादा आरजीबी लाइट्स है इसके अंदर। और इसका जो गेमिंग एक्सपीरियंस है, जो कि बटन दबाने वाला मैकेनिकल कीबोर्ड है, और इसको आप काफ़ी अच्छे से एकदम स्मूथली यूज़ कर सकते हो गाइस। और इसकी जो प्राइसिंग है आप सभी को मिलने वाली है 2000 के अंदर। और इस गेमिंग कीबोर्ड का नाम है एंड की तरफ से आने वाला, एंटी स्पोर्ट की तरफ से आने वाला V2 Pro। इसको आप इजीली परचेस कर सकते हो ऑनलाइन, जो आप सभी को स्टिकर दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करके।